तो भाई तुम में से कौन सा बंदा है जो आलू भुजिया को ऐसा प्री वर्कआउट लेता है भाई जिम से पहले, ठीक है ना। मैं हूँ वो बंदा। तो भाई यहाँ पे किसी ने चला दिया सैड सॉन्ग और उसको सुनते सुनते हम मारेंगे जिम, और फिर मैं जाता हूँ घर पे और करता हूँ मैंने जो रिसेंटली बाय करा है एक फिफिन का माइक्रोफोन T669, जो कि मेरे को बहुत टाइम से चाहिए था भाई। 1-1 रुपया जोड़ा है इसके लिए मैंने। तो इसकी जो फुल वीडियो है भाई वो आएगी मेरे मेन गेमिंग चैनल पे, तो उसका लिंक मैं तुम्हें दे दूंगा। जब तक के लिए वेट करो और तुम कमेंट करके बताना कि मेरा सेटअप कैसा लग रहा है। फुल वीडियो देखने के लिए कमेंट